ये देख रहे हैं आप, एक सिंगल पत्थर का निकला हुआ आर्ट पीस, बहुत ही सुंदर। लेकिन एक टाइम पे इसमें क्रैक्स आ गए, टूट गया। तो इसका जो शिल्पकार था उसने इसको फेंका नहीं, उसने उसको लोहे की रॉड्स लगा के इसको रिपेयर करके इसको फिर वहीं खड़ा कर दिया और ये अभी भी सुंदर लग रहा है। एक कंपनी में भी एक लीडर का काम, एक सीनियर का काम ये होता है कि अगर किसी टीममेट का कॉन्फिडेंस टूट गया है, कॉन्फिडेंस में क्रैक आ गए हैं, तो वो उसको रिपेयर करे और उसको फिर से खड़ा करे अपने साथ और उससे बढ़िया से बढ़िया काम ले। दैट इज द जॉब ऑफ ए लीडर।